Welcome to RK English. This is my third class of passivation and this is part 3. The other class I was telling about the finite verbs and their constructions. Today we will learn the infinitives or say the non-finites. As such I should tell you that what are the non-finites? The other day I was also giving you a brief description of the non-finites. Asamapika kriya. Asamapika kriya mane samapta avasthare. Asamapta avasthare prakasa karajai paruthuwa kriya ku ame asamapika kriya ame kahuchu. Hala? To ei jo asamapika kriya bisayare ame bartan aji passivized se mane kemiti huwanti ame dekhiba. Right, so we have two infinitive, base infinitive, jota ki ame bare infinitive kahuche, participle, conditional, and perfect infinitive. You see, these are the 1, 2, 3, 4, 5, 6 non-finites. They will have to become passive. You see, they are very much necessary for your communicative writing. For you see, you if you observe the papers, you will always find these verb forms. Mostly we find them difficult to understand, but there is nothing to worry about. Why such verbs can take passive form, we shall learn today. So let us first know the construction part. Right, so you see, we have already taken the word keep, the verb keep, transitive. So if, so the root verb is to keep. This is active form, right? To keep. I am to go, I am to attend the meeting. I am to do this now. Normally, infinitive is used for an obligation, an informal obligation, right? So you see, to keep, this is passive. And we shall take B plus V, 3, right? So, B, the infinitive of B, to infinitive of B is to be, and V, 3, keep, kept. So to keep becomes to be kept when we will not know the subject. We will use rather this type of verb form by just keeping the object for the subject. Base infinitive keep, this is a bare infinitive verb. So be to be bare verb kon pile be. And plus V3, be kept. Ame kahuche bahut samare, please be seated. Pile semti kahya kathanu. Please be seated. Ame kahiduche na. To passive voice is not normally used for the seniors or to whom we respect. Normally they are directional words. In my first class, I was telling you that you are hereby directed. The formal form is I am to inform you that, or I am to direct you that. This is the modern language that we follow now. But in traditional English, you must have shown the notices. You are hereby directed. So normally they are directional. They are conferred to the juniors or say subordinates, right? So you see, to be kept, to bear verb, be kept. Gerund participle dekha pile. Gerund, what is a gerund? Bahut samay ram pakare information na thai. We know the word, but we do not know what is gerund, what is past participle. Dhyan diyo pile. Is a gerund past participle, they are the verbal nouns. Kriya padavachya visheshya. Gote example douch pile. Seeing is believing.
सिंग देख वॉकिंग इज ए गुड एक्सरसाइज तुम पढ़ी हला सिंग इज देखिले ही विश्वास योग्य तेणु जो सिंगटा ये जीरोन डिकाल नाउन बा जीरोनटा को आम कह जीरोन माने वर्बल नाउन क्रिया पदवाच्य विशेष्य क्रियारु सृष्टि होउथवा विशेष्य देख पिले पास्ट पार्टिसिपल बिकम्स एन एडजेक्टिव अल्सो एंड पास्ट पार्टिसिपल अल्सो ए नाउन राइट दे आर द जीरोनडिकल नाउन्स कीपिंग यू सी कीपिंग तो बी र जीरोन कौन पिले बीइंग प्लस केप्ट राइट तो कीपिंगटा बीइंग केप्ट है तो आम देख पे प्रेजेंट कंटिन्यूस फिनाइट रे पड़े ना इज कीपिंग इज बीइंग केप्ट वाज कीपिंग वाज बीइंग केप्ट ताको आम सॉर्ट फॉर्म रे खाली पार्टिसिपल लिखिदेले जथेष्ट तो पार्टिसिपल आउ जीरोन भितरे प्रभेद कौन पिले पार्टिसिपल इज ए वर्ब फ्रेज एंड नॉन फिनाइट केम देख पिले सेम सेंटेंस कहूँ सेम वर्ड कहूँ बट द मीनिंग इज डिफरेंट सिंग इज बिलीविंग सिंग हियर इज ए जीरोन बट सिंग द टाइगर आई रेन अवे सिंपल सेंटेंस कले द अदर डे आई वाज टेलिंग यू व्हेन आई सॉ द टाइगर आई रेन अवे दैट वाज ए कॉम्प्लेक्स सेंटेंस इफ इट इज कन्वर्टेड टू ए सिंपल सेंटेंस व्हाट शुड वी राइट सिंग द टाइगर आई रेन अवे बाघटी को देखी मुझ तो जो दिस इज व्हाट इज पार्टिसिपल नॉन फिनाइट फॉर्म ऑफ द वर्ब तो दिस इज नॉट सिंग द टाइगर ये हूँ तुम वर्ब किंतु सिंग इज बिलीविंग सिंगटा हूँ नाउन है तो इस कीपिंग बीइंग केप्ट बर्तमान आस कंडीशनल कंडीशनल प्ले वी हाव ऑलरेडी लर्नड अबाउट कंडीशनल वर्ब्स कहीं कंडीशनल फॉर्मटा आम जानचे पिले जिते आम कंडीशनल क्लॉजेस पढ़ुचे आम यूज करचे ना वुड कुड एगुड़ा सब कंडीशनल तो देख वुड शुड कुड माइट शुड को छाड़ वुड कुड माइट एगुड़ा सब कंडीशनल्स कंडीशनल मैंने सर्त सहित से आम सब कंडीशनल कहने इफ यू कम वी शाल गो टू द मार्केट राइट इफ आई वेयर ए बर्ड आई कुड फ्लाए तो सर्त कौन रहा पक्षीटे होते उड़ी था उड़ती है इफ आई वेयर ए रिच मैन आई वुड मेक ए हस्पिटाल धनी होते हस्पिटाटे या तो ये सब जिनस गुड़ा पे आम जो पढ़ुचे युवा सब तुम कंडीशनल वर्ड तो कंडीशनल यहाँ कौन है पे वुड हेल्ले कौन है वुड किप आम नॉर्मली पिले आम जो कंडीशनल पढ़ीचे तुम सब पढ़ीच पिले जीरो टाइप जीरो टाइप वन टाइप टू टाइप थ्री दे हाव नो मीनिंग इन ग्रामर रादर वी शुड गो फॉर जनरल कंडीशन लाइकली कंडीशन अनलाइकली कंडीशन अनफुलफिल्ड कंडीशन दीज आर द फोर फॉर्म्स दैट हाव मीनिंग टाइप जीरो टाइप वन दिस इज ओनली स्ट्रक्चर दैट इज नो मीनिंग टू दैट तो अनलाइकली कंडीशन एंड अनफुलफिल्ड कंडीशन हैव साइमल्टेनियसली कंडीशनल एंड परफेक्ट कंडीशनल वर्ब्स राइट यू सी वुड कीप ताल देखो पिले बी रो कंडीशनल कौन है वुड बी रो सिंपल इन्फिनिटिव कौन कर सीता विल कौन सुचरिता विल सिंग ए संग आम करते ना आम कौन करते विल बी करते ना सेमतीटा वुड बी है वुड बी प्लस केप्ट हेले कौन है वुड कीप वुड बी केप्ट बर्तमान सब परफेक्ट कंडीशनल देख परफेक्ट कंडीशनल देख ये कौन है वुड परफेक्ट फॉर्म है कौन है कीप र हैव केप्ट ओके वुड हैव केप्ट ये कौन है बी र परफेक्ट कंडीशनल फॉर्म जमीक तुम एटा कीप र वुड हैव केप्ट है बी रे कौन हम वुड हैव बीन वुड हैव बीन केप्ट हेले कौन है सी वुड हैव केप्ट वुड हैव बीन केप्ट बहुत समय रे इन आवर कम्युनिकेटिव देखो कंडीशनल इज सच ए ग्रामाटिकल डिवाइस और से और एन एक्सरसाइज दैट एट एवरी पार्ट ऑफ आवर डेली लाइफ वी यूज कंडीशनल्स यू सी इफ यू जस्ट टक फॉर 5 मिनट्स यू विल हैव मेनी कंडीशनल क्लॉजेस इन योर कम्युनिकेटिव पार्ट सो यू सी देख इफ इफ द टीचर हैड नॉट हेल्प मी आई कुड नॉट हैव बीन ए फर्स्ट क्लास
So how could you form the sentence if you know this? Right? So would have kept, would have been kept. Perfect infinitive कौन पहले? Perfect देखो, two infinitive रहेला, base infinitive रहेला, to keep, keep. इटा perfect infinitive. Perfect infinitive माने देखो पहले, infinitive माने रहेला to keep टा, to have kept हैला. ये हो जी तमरा perfect infinitive. To have kept. हैला पहले, English से two infinitive टा to keep. तेरो टू हाव केप्ट हूँ परफेक्ट इनफिनिटिव बर्तमान बी परफेक्ट इनफिनिटिव कौन देख टू हाव बीन देख टू हाव बीन ये हूँ परफेक्ट परफेक्ट पूर्व टू लगे परफेक्ट इनफिनिटिव हूँ परफेक्ट देख हाव केप्ट पूर्व टू लगे युवा पे जर्नालीज लांगुएज पेपर रे टेक्सचुअल लांगुएज युवा सब आम जो पाराग्राफ या जाऊे एसए लिखुचे मोस्ट ऑफ़ द टाइम्स वी विल हैव टू यूज अदरवाइज आमे वी आर वेरी मच मैंने क्वाइट ऑफन कन्फ्यूज जे व्हाट टू राइट देखो व्हाट टू राइट व्हेन एवर वी थिंक ऑफ व्हाट टू राइट वी जस्ट थिंक ऑफ मेनी थिंग्स बट इफ द वर्ब फॉर्म वी डू नॉट नो वी आर नॉट एबल टू राइट इवन ए सिंगल सेंटेंस यू सी टू हैव केप्ट टू हैव बीन कौन है केप्ट सो दीज आर द नॉन फिनाइट फॉर्म्स टेकन फॉर पैसिव देखो कौन है टू कीप टू बी केप्ट केप बी केप्ट कीपिंग बीइंग केप्ट वुड कीप वुड बी केप्ट वुड हैव बीन केप्ट टू हैव बीन केप्ट ध्यान दियो पिले ये सब जाक आम घोषिकी आसते तुम्हें भविष्य में घोषि पार कि दरकार नहीं पिले इफ यू जस्ट नो द फॉर्मेशन पार्ट इफ यू जस्ट क्रिएट बी प्लस वी थ्री फॉर एनी वर्ब यू कैन डू पैसिव राइट नाउ वी शैल गो फॉर सम एक्सरसाइजेस ऑफ दिज कंस्ट्रक्शंस यू सी I will just go for 2 to 3 examples for this because this is totally a new topic for you. I think you might not have very much practiced or very much acquainted with the structures. That's why I will just take 2 examples so that even though one part you will have failure, the second part you may get the point. Understand? You see, they are. इनफिनिटिव कौच पे दे आर टू इनवाइट लीना टू डिनर आई हैव ऑलरेडी मेंशन्ड इन माय मटेरियल इफ यू टेक माय मटेरियल्स एंड बिफोर गोइंग टू visualize this video you must have materials with you so that it could be very much easy for you to catch the most technical part of this they are to invite dekho pile ye rahila tamara b plus infinitive hala lena to dinner dekho pile amo verb ta kon achi b plus infinitive achi hala ये बर्तमान तुम सब्जेक्ट रहा ये तुम ऑब्जेक्ट रहा ये पीले तुम अदर वर्ड्स रहा अंडरस्टैंड नाउ इट्स क्वाइट इजी फॉर यू टू डू देख पीले एमती कंस्ट्रक्शन देदेल डिवाइड करदेल सो इट कुड बिकम वेरी इजी फॉर यू टू लर्न इवन द सिक्स्थ सेवेन्थ स्टैंडर्ड बॉय और ए गर्ल कैन लर्न दिस दिस इज ऑलवेज माय अप्रोच दैट द लीस्ट द ले बॉय द लीस्ट बॉय कैन अंडरस्टैंड माय लैंग्वेज माय प्रेजेंटेशन यू सी लीना ऑब्जेक्ट ना आनी आस पे यार मीनिंग बुझ पे दे आर टू इनवाइट लीना देख पे मुझे ना बी प्लस इनफिनिटिव एक्सप्रेसिंग ओब्लिगेशन हला इनफॉर्मल ओब्लिगेशन तो से माने लीना को नैश्य भोजी को डाकवा को पड़ो है देख मु स्टेप बाय स्टेप कहे दे आर वेरी डिफिकल्ट पोर्शन टा
पैसिव र डिफिकल्ट बिकज वी आर नॉट वेरी मच एक्वेंटेड विथ दिस बट बुझे टी हुशियार टे फोकस रखी बुझ तो से माने लीना को नैश्य भोजी को डाकवा को पड़ो है तो देख या बी प्लस इनफिनिटी बेटी रही आम यू बर्तमान कराया जाऊे टू इनफिनिटी अच्छे है तो कौन हम लीना इज बी प्लस इनफिनिटी कौन है टू इनफिनिटी ये जिनस होला लीना दे पाखे आर रहा लीना पाखे इज रहा है देख पे ये गोटे जिनस टेन्स फर्म चेंज करने सेम टेन्स रेजेन्टा पास्ट हो फ्यूचर हो सेम टेन्स रहा लीना इज टू इनभाइटा कौन है बी इनफिनिटिव टू बी तापर भि थ्री इनभाइटेड है पे टू बी इनभाइटेड टू डिनर अनआईडेटिफाइड सब्जेक्ट है पे मुझे कही ना अनआईडेटिटी व्वेन द इफ द सब्जेक्ट डजंट नो द आईडेटिटी अफ द इफ द स्पीकर डजंट नो द आईडेटिटी अफ द सब्जेक्ट ही सुड नट मेनसन इट राइट तो ये कौन है दे कटिगला लीना इज टू बी इनवाइटेड टू डिनर लीना को नैश्य भोजी को डका जीवो अंडरस्टैंड पूरा क्लियर कट नेक्स्ट आस पे आउ गोटे एग्जांपल मुझे कह दीदीटा कह सो दैट जदि प्रथम फेल्योर हेल्ले द्वितीय बुझ हर नो सी हाज टू गिव अप हर क्लेम देख पे टू गिव ये केवे कौन से टेन्स को जीवन टू रहीगला मैंने ये सब फास्ट फर्म रहा टू गेव टू गिवेन एमती करदेवन है तो सी हाज टू गिव अप देख गिव अप हो तुम फ्रेजल वर्ब गिव अप मान कौन त्याग देवा अबैंडन है सी हाज टू गिव अप हर क्लेम मो ग्रामर पढ़ाला बेले बहुत वर्ड पावर बढ़ीजु है तो देख आम कौन है हर क्लेम ये तुम अब्जेक्ट आसला ये तुम बी प्लस यहाँ हाफ प्लस हाफ प्लस इनफिनिटिव रहा है तो देख हर क्लेम ये तुम सी अनआईडेटिफाइड सब्जेक्ट आम आपको भी देवा दरकार ना ये तार पोजेसीव अलरेडी अच्छी तो हर क्लेम हाज टू बी गिवन अप है पे कमी है हर क्लेम ये रहा सब्जेक्ट आसला तापर ये सी हाज टू थी एटा हाफ प्लस इनफिनिटिव एटा सिंगुलर अच्छे ना तो ये भी देख हर क्लेम ये भी सिंगुलर है ये भी तुम कौन एब्स्ट्राक्ट नाउनटा रही है अनकाउंटेबल हर क्लेम हाज टू बी गिवन अप टू गिव अपटा कौन हम टू गिव अपटा टू बी गिवन अप हला बी प्लस बी थ्री अंडरस्टैंड बर्तन आउ नेक्स्ट आस आई saw him come out of the टेम्पल ध्यान दि पे तो मुझे सिक्रेट कौच जिते आम नॉनफिनाइट यूज करे एज सच आई टेल यू दैट नॉनफिनाइट्स हैव नो टेंस फॉर्म इसका मतलब क्या है तो टेंस कौन सी टाइम पर है हमको कैसे पता चलेगा तो ये जो फिनाइट वर्ब वी यूज इट इज इट शोज द टाइम ऑफ द नॉनफिनाइट वन देखो आम कौचे ना आई सॉ हिम कम आउट देख पे ये कौटी अच्छी फर्स्ट फॉर्म अच्छी बेयर इनफिनिटिव ऑफ द टेम्पल ये अदरवाइज छाड़ हला आई सॉ हिम देख सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट एट रहा कम आउट ये तुम बेयर वर्ब रहा हला किंतु एटा कौटी अच्छी आर प्रेजेंट कह नॉनफिनाइट हैज नो टेंस फॉर्म तेणु यार टेन्स फॉर्म यार टाइमटा यू जाना पड़ो ये कौटी अच्छी पास्ट फॉर्म तेणु ये भी पास्ट अच्छे किंतु सी पास्ट जापर कारण तार क्यारेक्टरीस्टिक्स भितर ना तार वैशिष्ट्य नहीं से पास नब ये सब यार डिपेंड कर
हला ये भी गोटे सिक्रेट जानी था। तो देखो आई सॉ हिम कम आउट ऑफ द टेम्पल माने कौन पिले मुझे मंदिर रु बाहरी आसवर देखे हला मुझे ना नॉन फिनाइट्स एक्सप्रेसेस इनकम्प्लीट प्रेडिक्शन असमाप्त अवस्था प्रकाश कर क्रिया बाहरी आसवर बाहरी आसी कम्प्लीट किंतु असमाप्त अवस्था क्रियाटा प्रकाशित होला। तो देख आम ये कौन करिया He was seen देख पहले ये बर्तमान टू इनफिनिटी हो टू कम आउट ये भर पैटर्न नहीं गला He was seen to come out of the temple हला पिले देख आई सॉ हिम आम ये पाइजे कौन फर्स्ट सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट कि देख पे ये जो जगार चेंज हो ये जो बेयर वर्बटा थी ये बर्तमान टू कम आउट हो गला यहाँ तुम बेयरटा टू इनफिनिटी को चली आसला। नेक्स्ट आस द टीचर मेड द स्टूडेंट्स वर्क हार्ड ध्यान दियो पिले आमर एटी कौन दरकार ला एटी आमर रहिला ये रहिला बेयर इनफिनिटिव ये तो रहिला एडवर्ब छाड़ हला तो सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट आमर एती दरकार आम नहीं गले कि देख पे नॉन फिनाइट बेलू कौटी आम देख आम फिनाइट रे पढ़ाला आम एति नवा बाकी अदर वर्ड्स को फोकस करानी कि देख आउ गोटे वर्ब टाइम रही कथा भी बुझे पड़ो द स्टूडेंट स्टूडेंट्स कर दि द स्टूडेंट्स एटा मेड अच्छे ना कौन हम वेयर मेड बी प्लस बी थ्री वेयर मेड ये वर्क अच्छी ना टू वर्क ये तुम अदर वर्ड रहा हार्ड है कौन है द स्टूडेंट्स वेयर मेड टू वर्क हार्ड अंडरस्टैंड देख देख पिले आई डोंट एटा देख एटा जीरोंड जीरोंड कंस्ट्रक्शन को आम के इट इज द मोस्ट डिफिकल्ट पार्ट राइट आई डोंट लाइक बिकज यू कैन नॉट हैव जस्ट एक्जाक्ट ओडिया ऑफ देम से ओडिया रे जदि शक्ति ना भाषा उपर से ज्ञान नथिले यू कैन नॉट मेक देम आई डोंट लाइक पीपल looking at me देख पे correcting the error जिते आम प्लस टू लेवल आसे ए टाइप रारा आसूँ एवं युवा सब गोटे दुईटा मार्क आसे दस रु दस आम दरकार दस रु न चलोन माई प्रिन्सिपल इज दैट व्वेन एवर माई स्टूडेंट्स आपिययर एक्जामेसन दे सुड अलमोस्ट आपिययर हंड्रेड मार्क्स मत एक मार्क भी किए छाड़ी आसे मत पसंद ना तेणु मुझे से प्रिपेयर करके छाड़ी था दस मार्क जदि करेक्टिंग द एरर दि जा दस मार्क को दस मार्क आसवर अच्छे तो ये सब जिनस आम जब आगुरी टी प्राक्टिस करें कर देख पिले आई डोंट लाइक पीपल लुकिंग आट मी देख पिले लुकिंग आट हूँ तुम फ्रेजल भर्बटा मी देख पिले आई जी यू मी सी ये सब्जेक्ट एंड ऑब्जेक्ट ये गोटे जड़े कि देख आई डोंट लाइक ये तुम कौन हो ना आम स्टेटिव भर्ब पलि स्टेटिव भर्ब है आई डोंट लाइक एटा स्टेटिव वर्ब है पीपल ये हूँ ऑब्जेक्ट आसला है एक्चुअली एटा सब्जेक्ट ये हूँ ऑब्जेक्ट है लुकिंग एट मी ये हूँ तुम वर्बटा ये वर्ब नो ये स्टेटिव लुकिंग एट मी यार अर्थ कौन मु
ଲୋକମାନେ ମୋତେ ଦେଖିବା ମୁଁ ଭଲ ପାଏ ନାହିଁ, ହେଲା, ମୋତେ ଭଲ ଲାଗେନି, ଲୋକମାନେ ମୋତେ ଦେଖିବା ମୋତେ ଭଲ ଲାଗେନି, ଏଇଟା ଆମେ କ'ଣ କରିବା ପିଲେ, ଆଇ ଡୋଣ୍ଟ ଲାଇକ୍ ପିପୁଲ କଟିଗଲା ପିଲେ, ବିକଜ୍ ଇଟ୍ ଇଜ୍ ଅନ୍ଆଇଡେଣ୍ଟିଫାଏଡ୍, ପିପୁଲ କାହାକୁ ଗୋଟେ ଡେଫିନାଇଟ୍ ସବଜେକ୍ଟକୁ ରେଫର କରୁନାହିଁ, ପିପୁଲ ଇଟ୍ ହେଲା, ଇଣ୍ଟ୍ରୋଡକ୍ଟରୀ ୱାର୍ଡ ଇଟ୍ ପିପୁଲ, ଏସବୁ ଜିନିଷ କେବେ ପ୍ୟାସିଭକୁ ଆସେନି, କାରଣ ଦେ ଆର୍ ନଟ୍ ଆଇଡେଣ୍ଟିଫାଏଡ୍, ଆଇ ଡୋଣ୍ଟ ଲାଇକ୍ ଲୁକିଂଟା କ'ଣ ହେଲା ପିଲେ, ବିଂ, ବିର ଜିରଣ୍ଡ କ'ଣ ହେଲା ବିଂ, ତାପରେ ଲୁକିଂ ଏଟ୍ଟା କ'ଣ ହେବ ବି ପ୍ଲସ୍ ଭି ଥ୍ରୀ ଲୁକ୍ଡ ଆଟ୍, କେବଳ ଏତିକି ହେଲା, ଆଇ ଡୋଣ୍ଟ ଲାଇକ୍ ବିଂ ଲୁକ୍ଡ ଆଟ୍, ଆଉ ପିପୁଲ କିଛି ରହିବନି, ହେଲା, ଦେଖ ଏଇସବୁ ଜିନିଷ ଆମେ କେବେ କରିନ, ଏଗୁଡ଼ା ହିଁ କଷ୍ଟ। ତାପରେ ଆସ ପିଲେ ଦେଖ ଆଉ ଗୋଟେ କହୁଛି, ସି ଲାଇକ୍ସ ପିପୁଲ ପ୍ରେଜିଙ୍ଗ ହର ବ୍ୟୁଟି, ସି ଲାଇକ୍ସ ପିପୁଲ ପ୍ରେଜିଙ୍ଗ ହର ବ୍ୟୁଟି, ସିଏ ଲୋକମାନେ ତାର ସୌନ୍ଦର୍ଯ୍ୟର ପ୍ରଶଂସା କରିବା ସେ ଚାହେଁ, ତାକୁ ଭଲ ଲାଗେ, ଚାହେଁ ତ ନାହିଁ, ଲୋକମାନଙ୍କର ପ୍ରଶଂସା କରିବା ତାକୁ ଭଲ ଲାଗେ, ହେଲା, ତାର ସୌନ୍ଦର୍ଯ୍ୟକୁ ପ୍ରଶଂସା କରିବା, ହେଲେ ଏଠି ତାକୁ ପ୍ୟାସିଭ୍ କଲେ କ'ଣ ହେବ ପିଲେ, ନା ତାର ସୌନ୍ଦର୍ଯ୍ୟକୁ ଲୋକମାନଙ୍କର ପ୍ରଶଂସା, ତାର ସୌନ୍ଦର୍ଯ୍ୟର ପ୍ରଶଂସା ସେ ପସନ୍ଦ କରେ। ଦେଖ କେତେ ଟଫ୍ ହେଉଛି, ତାକୁ ଓଡ଼ିଆରେ ଟ୍ରାନ୍ସଲେଟ୍ କରିବା ବି କଷ୍ଟ, ହେଲେ ଆମେ କ'ଣ କରିବା, ଏଠି ଯେମିତି କରିଥିଲେ ସବଜେକ୍ଟ ଫର୍ ସବଜେକ୍ଟ ଅବଜେକ୍ଟ ଗୋଟେ, ସି ଲାଇକ୍ସ ପ୍ରେଜିଂ ବିଙ୍ଗ ପ୍ରେଜ୍ଡ, ହର ବ୍ୟୁଟିଟା କ'ଣ ହେବ ପ୍ରେଜ୍ଡ, ପ୍ରିପୋଜିସନ୍ ଆସିଲା ଫର୍, ଏଇଟା ଗୋଟେ ଏକ୍ସଟ୍ରା ଆସୁଛି ଫର୍ ହର ବ୍ୟୁଟି, ଫର୍ ହର ବ୍ୟୁଟି, ବୁଝିପାରୁଛ ପିଲେ, ସି ଲାଇକ୍ସ ପିପୁଲ ପ୍ରେଜିଙ୍ଗ ହର ବ୍ୟୁଟି, ସି ଲାଇକ୍ସ ବିଙ୍ଗ ପ୍ରେଜ୍ଡ ଫର୍ ହର ବ୍ୟୁଟି, ତାର ସୌନ୍ଦର୍ଯ୍ୟର ପ୍ରଶଂସା ରେ, ତାର ସୌନ୍ଦର୍ଯ୍ୟ ପ୍ରଶଂସାକୁ ସେ ପସନ୍ଦ କରେ, ଲୋକମାନେ ତାର ସୌନ୍ଦର୍ଯ୍ୟର ପ୍ରଶଂସା କରନ୍ତୁ ସେ ଚାହେଁ, ହେଲା, ତାର ସୌନ୍ଦର୍ଯ୍ୟର ପ୍ରଶଂସା ସେ ବା ସେ ଲୋକ ସୌନ୍ଦର୍ଯ୍ୟର ପ୍ରଶଂସା ସେ ପସନ୍ଦ କରେ, ହେଲା, ବାସ୍। ନେକ୍ସଟ ଆସ ପିଲେ ଆଉ ଗୋଟେ କରିଦେଉଛି, ଏଥର ତୁମେ କୁହ, ଦ ଲିଡର, ଏଇଟା କଷ୍ଟ ବୋଲି ମୁଁ ଆଉ ଗୋଟେ ନେଉଛି, ଦ ଲିଡର ଡଜ୍ ନଟ୍ କେୟାର ପିପୁଲ କ୍ରିଟିସାଇଜିଂ ହିମ, ହେଲା ପିଲେ, ଦେଖ ଇଏ ସବୁବେଳେ ଇଏ ଯିଏ ସିଏ ସବଜେକ୍ଟ ଅବଜେକ୍ଟ ଗୋଟେ ରହୁଛି, ହେଲେ କ'ଣ କରିବା, ଦ ଲିଡର ଡଜ୍ ନଟ୍ କେୟାର କ'ଣ ହେଲା ବିଙ୍ଗ କ୍ରିଟିସାଇଜ୍ଡ, ଡଜ୍ ନଟ୍ କେୟାର ଫର ବିଙ୍ଗ କ୍ରିଟିସାଇଜ୍ଡ, ବୁଝିପାରୁଛୁ ନା, କ୍ରିଟିସାଇଜିଂଟା ବିଙ୍ଗ କ୍ରିଟିସାଇଜ୍ଡ ଅଛି, ବାସ୍ ଫର୍ ବିଙ୍ଗ କ୍ରିଟିସାଇଜ୍ଡ, ଓକେ, କେତେ ସମୟ ହେଲା, ଓକେ, ଦିସ୍ ମଚ୍ ଇଜ୍ ଫର୍ ଟୁଡେ।